among the following. So first of all, we have to understand the concept of prism and pyramid. Yesterday I just explained you the concept, but there are lots of girls are not present. So I am again clear the concept of these two things, prism and pyramid, and then after we will start our lecture. Okay? What is the meaning of prism and what is the meaning of pyramid? Pyramid is very simple. You know very well what is pyramid. Pyramid means any base, any polygonal base. Polygon means triangle, quadrilateral, pentagon, hexagon, heptagon, octagon, nonagon, decagon. If you have any polygonal base, and from this base, if you join this all the vertices at one point, it is known as pyramid. So pyramid having only one common point, it is known as apex. What is the name of this point? Apex. Apex. Lots of time listen about the Egypt's pyramid. Egypt's pyramid is nothing but it have rectangular base, okay, and along with these four sides of rectangle, we have to draw four triangles, and these four triangles we are drawing in slant. Slant means in cross, okay, and we join this all the triangle, and we get pyramid. Okay, so pyramid में ज्यादा कुछ नहीं है. पिरामिड आपको देखते ही समझ में आ जाएगा. कल भी मैंने पिरामिड आपको ड्रॉ करके दिखाया था. कल जो मैंने ड्रॉ किया था वो था ट्राइंगुलर शेप. ठीक है, कोई रेक्टेंगुलर शेप होता है, कोई पॉलीगोनल सॉरी पेंटागोनल शेप होता है, या फिर कोई हेक्सागोनल शेप होता है. आपकी टेक्स्ट बुक में जो एग्जाम्पल दिया है उसको हम देखते हैं. फॉर एग्जाम्पल ये जो टेबल वेट दिया है ना, टेबल वेट आप देख सकते हो कि उसमें नीचे क्या है, स्क्वायर है. दिख रहा है सर स्क्वायर सबको कि नहीं? हाँ हेलो हेलो गर्ल्स, मेरी आवाज आ रही है सबको कि नहीं आ रही? यस सर. ओके, नाउ यू कैन सी अ टेबल वेट. इन दिस टेबल वेट हैविंग स्क्वायर, एंड अलोंग विद दिस स्क्वायर साइड वी हैव टू ड्रॉ फोर ट्राइंगल, एंड दिस फोर ट्राइंगल वी आर ज्वाइनिंग एट वन पॉइंट. दिस वन पॉइंट इज नोन एज एपेक्स. आर यू क्लियर दिस? Yes or no? But instead of table weight, you can see the box. Box is not pyramid. Why? Because of in this box, we are not drawing any triangle. This all have square. So it is not pyramid. Pyramid means just we have to join all the triangle. For example, you can see here, it is the combination of prism and pyramid. The bottom portion of this solid is prism, and above portion it is known as pyramid. Because of you can see, you observe this only this portion, the above portion. Okay, in which you can see square as a base, and four triangles we are drawing, and these four triangles we are joining at one point. So it is known as pyramid. Are you get it? Yes, sir. Okay, just I am giving you one more example so you can clearly understood. Yeah, you can see here rectangular base pyramid and triangular base pyramids are given. First figure is in which rectangle is base, and we have to draw four triangles and join at one point. It is known as pyramid. And triangular shape pyramid means in the base only we have triangle, and along with the side of triangle we have to draw three more triangle.
and we get pyramid. Okay, now prism. Prism means we have to same base in our solid. You can observe here there are two types of prism given. In first figure, the square having base, so the top surface and bottom surface is always equal in a prism, so it is known as prism. Now you can see second figure. In second figure, in a base a triangle, so in top surface also having triangle, it is not connected at one point. Okay, so it is known as prism. Are you get it the concept of prism and pyramid? Yes or no? Yes. अब आप ये वाला क्वेश्चन सॉल्व करो तो आपको समझ में आ जाएगा. विच आर प्रिजम्स अमंग द फॉलोइंग. तो प्रिज्म क्या कौन कौन से हो सकते हैं? पहले तो कर्व सरफेस होगी ही नहीं, अनेल वाला. टेबल वेट जो है वो पिरामिड है तो वो भी नहीं होगा. फिर अनशार्प पेंसिल तो वो क्या होगा? प्रिज्म होगा. देखो अनशार्प पेंसिल है तो उसके टॉप में क्या है, यहाँ पर आप देख सकते हो हेक्सागन है कि नहीं टॉप में. हाँ, आपके पास पेंसिल है सबके पास कि नहीं है? यस सर. तो पेंसिल को आप उसका टॉप सरफेस देखो तो वो हेक्सागन होगा. क्या होगा? हेक्सागन. तो वैसे ही उसका जो बॉटम सरफेस है पीछे वाला पार्ट वो भी क्या होगा? हेक्सागन. तो अगर दोनों जगह पर टॉप और बॉटम सरफेस में इक्वल शेप है तो उसको क्या बोलेंगे? प्रिज्म. लेकिन अगर शार्प पेंसिल हो तो इट इज द कॉम्बिनेशन ऑफ प्रिज्म एंड पिरामिड. क्लियर हो रहा है आप सबको कि नहीं हो रहा है? सिंपल मैं आपको एग्जांपल देता हूं कि अगर मान लो कि आपके पास शार्प पेंसिल है, शार्प पेंसिल है तो वो क्या हो जाएगा? ऊपर कौन बनेगा ना, तो वो पिरामिड हो जाएगा और नीचे प्रिज्म. इसके बाद में ये वाली फिगर कंसिडर करो, अ बॉक्स. तो ये क्या है? ये भी प्रिज्म है. क्यों? क्योंकि उसमें भी टॉप सरफेस और बॉटम सरफेस जो हमको काउंट करनी है वो दोनों क्या है हमारे पास? इक्वल है. अब क्लियर हुआ कंसेप्ट आपको कि नहीं हुआ? यस सर. ओके, नाउ यू कैन सी क्वेश्चन नंबर 4. हाउ आर प्रिज्म्स एंड सिलेंडर्स अलाइक एंड हाउ आर पिरामिड्स एंड कॉन्स अलाइक? सिलेंडर और प्रिज्म इक्वल लगते हैं, क्यों? ऐसा क्या है? ठीक है भाई, सिलेंडर में खाली कर्व सरफेस है, प्रिज्म में क्या है? फ्लैट सरफेस है. और प्रिज्म और सिलेंडर में दोनों में जो इक्वल बात है वो क्या है? दोनों के बेस और टॉप सरफेस दोनों इक्वल होंगे. मान लो कि हम कभी भी सिलेंडर ड्रॉ करते हैं तो सिलेंडर के टॉप और बॉटम में क्या होता है? सर्कल होता है कि नहीं? सर्कल होता है. Yes. Okay. और प्रिज्म जब ड्रॉ करेंगे तो उसके बेस में और टॉप में, उसमें भी दोनों में सेम फिगर होगी, लेकिन वो सर्कल नहीं होगा क्योंकि हम कर्व सरफेस की बात नहीं कर रहे. क्लियर हो रही है बात कि नहीं हो रही? हेलो हेलो. यस सर. आ गई बात समझ में कि नहीं आई? प्रिज्म और सिलेंडर कैसे इक्वल है? यस. ओके, और उसकी जगह पर पिरामिड और वो कौन इक्वल होगा वो कौन एक्सप्लेन करेगा? चलो कौन भी देखा है आपने, पिरामिड कल मैंने दिखाया था, दोनों को एक्सप्लेन करो. तो चलो तो एक्सप्लेन करो तो. हेलो. यस सर. हाँ, एक्सप्लेन करो पिरामिड और कौन कैसे इक्वल है दोनों. नहीं पता है क्या है? पता है ना सर. तो बताओ. कोन में ऊपर सर्कल होगा, नीचे ट्राइंगल होगा. नहीं,
पॉन में ऊपर सर्कल होगा वो बात सही है, नीचे खाली एक ही पॉइंट होगा, ट्राइंगल थोड़ी होगा। यस क्या होगा, नीचे खाली एक पॉइंट ही होगा ना। यस ठीक है, तो वैसे ही आप जब पिरामिड ड्रॉ करेंगे तो पिरामिड में बेस कोई भी हो सकता है, लेकिन ऊपर क्या होगा, खाली एक पॉइंट जिसको एपेक्स बोलते हैं, क्या होगा, एपेक्स। आई बात समझ में? हेलो, यस सर, यस सर, क्लियर हो गया आप? यस सर। ओके, तो ये कंसेप्ट है पिरामिड और प्रिज्म का, और उन दोनों की कंपैरिजन हम सिलेंडर और कौन से कर सकते हैं। अब इसके बाद में क्या क्वेश्चन है, सिक्स नंबर का, एक मिनट, हाँ फिफ्थ नंबर का क्वेश्चन, इज अ स्क्वायर प्रिज्म सेम एज क्यूब? यस, क्यों, क्योंकि क्यूब में भी टॉप सरफेस और बॉटम सरफेस में स्क्वायर ही होता है, और प्रिज्म में भी आप क्या ड्रॉ करेंगे, स्क्वायर ही ड्रॉ करेंगे, तो क्यूब और स्क्वायर प्रिज्म ये दोनों क्या है, इक्वल है। आई बात समझ में कि नहीं आई? यस, ठीक है। और इसके बाद में देखो क्वेश्चन नंबर सिक्स, वेरीफाई यूलर्स फॉर्मूला फॉर दिस सॉलिड। और ये वाला क्वेश्चन कल हमने थोड़ा सा ट्राई किया था, लेकिन टाइम नहीं था इसलिए कंप्लीट नहीं किया था, तो जल्दी से देख लो आप। पहले तो ये बताओ कि ये प्रिज्म है या पिरामिड है, ये क्या है, मुझे बताओ तो। हेलो हेलो, यस सर, हाँ मुझे बताओ, ये जो फर्स्ट फिगर है क्वेश्चन नंबर सिक्स में, वो प्रिज्म है या पिरामिड? है पिरामिड, पिरामिड है? नहीं बेटा, ये प्रिज्म है, ये प्रिज्म है, क्योंकि देखो आप ऊपर टॉप सरफेस में क्या है, पेंटागोन है, फाइव वर्टेसेस है कि नहीं है? यस सर, तो हो गया पेंटागोन, और नीचे भी बेस में पेंटागोन है, तो ये क्या होगा, प्रिज्म होगा, प्रिज्म होगा। लेकिन उसके जगह पर ये दूसरी फिगर को कंसीडर करो, तो आप सर दूसरी फिगर में क्या है बताओ तो मुझे। दूसरी फिगर में कॉम्बिनेशन है, नीचे जो है वो प्रिज्म है, ऊपर क्या है, पिरामिड। क्लियर हुआ? हाँ यस सर। ठीक है, तो अब इसमें हमको वर्टाइसिस, फेसेस और एजेस काउंट करनी है, जो कल मैंने यूलर्स फॉर्मूला एक्सप्लेन की थी उसके लिए, तो कोई मुझे बताओ तो। चलो, तो इसमें कितने वर्टाइसिस होंगे, ये पहले तो प्रिज्म है, तो पांच वर्टाइसिस ऊपर है, पांच वर्टाइसिस नीचे है, तो वर्टाइसिस 10 मिल गए हमको कि नहीं? यस मिले तभी बोलना, ऐसे ही मत बोल देना, वर्टाइसिस मिले 10। ठीक है, अब एजेस काउंट करो, तो पेंटागोन है तो ऊपर पांच एजेस होगी, एजेस मतलब क्या है, लाइन सेगमेंट, तो पांच लाइन सेगमेंट ऊपर है, पांच लाइन सेगमेंट नीचे भी पेंटागोन है तो नीचे भी होगी, पांच और पांच 10, और पांच ये दोनों पेंटागोन को कनेक्ट करेगी। ठीक है, मान लो कि ये वाली एजेस 1, 2, 3, 4 और एक पीछे होगी, तो टोटल एजेस आपको कितनी मिली, 15, कितनी मिली, 15। ओके, अब आप काउंट करो सरफेस, तो सरफेस कितनी मिलेगी, कोई बताएगा मुझे सरफेस कितनी मिलेगी? हेलो
हेलो यस सर। कितनी सरफेस मिलेगी काउंट करके बताओ। देखो मैं आपको हिंट दे रहा हूं, ऊपर और नीचे एक एक पेंटागन है तो दो सरफेस तो हो गई, सॉरी टॉप की और बॉटम की, ठीक है। अब उन दोनों पेंटागन को आप कनेक्ट कर रहे हो तो ये वाली एक सरफेस मिलेगी आपको, वैसे ही ये दूसरी वाली सरफेस, ये तीसरी वाली, और वैसे ही दो सरफेस पीछे होगी क्योंकि हम पांच लाइन सेगमेंट को कनेक्ट कर रहे हैं ना, क्या नहीं? Yes. तो टोटल सरफेसेस आपको मिलेगी सेवन, पांच कनेक्ट करने वाली और दो पेंटागन। तो इसका मतलब वर्स क्या बोलते उसको, वर्टाइसिस 10, एजिस 15 और फेसेस 7। अब आपको यूलर्स फॉर्मूला वेरीफाई करनी है तो क्या वेरीफाई कर सकते हो? हाँ बिल्कुल कर सकते हो। यूलर्स फॉर्मूला क्या थी, v प्लस एफ इज इक्वल टू ई प्लस टू। देखो तो v प्लस एफ मतलब क्या हुआ, 10 प्लस 7 17 और e प्लस टू 15 प्लस टू 17। बताइए समझ में? यस सर। दोनों की वैल्यू है 17, तो ये वेरीफाई हो गया है। तो इस तरीके से हम वर्क करते हैं यूलर्स फॉर्मूला पर। और देखो दूसरी फिगर है ना, उसको काउंट करो। ठीक है, अब दूसरी फिगर में पहले तो वर्टाइसिस काउंट करो। तो दूसरी फिगर में वर्टाइसिस कितने हैं? तो पहले तो ये कॉम्बिनेशन है किसका, प्रिज्म और पिरामिड का। तो पहले प्रिज्म जो नीचे दिया है बॉटम में प्रिज्म, वो है स्क्वायर बेस प्रिज्म। तो चार बॉटम वाले स्क्वायर के, चार टॉप वाले स्क्वायर के, तो टोटल आठ वर्टाइसिस हुए कि नहीं? हाँ यस। और एक हो गया आपका एपेक्स जो सबसे ऊपर है पिरामिड का। वर्टाइसिस कितने हुए? नाइन। ओके, अब लाइन सेगमेंट काउंट करो। तो लाइन सेगमेंट जब आप काउंट करेंगे तो पहले खाली प्रिज्म के लाइन सेगमेंट काउंट करो। तो चार बॉटम स्क्वायर के, चार टॉप स्क्वायर के, और चार उन दोनों को कनेक्ट करने वाले, तो टोटल 12 तो वही मिल गए हमको, के नहीं मिले के नहीं? हेलो यस सर। 12 एजेस आपको मिली पहले, सबसे पहले खाली प्रिज्म की काउंट करो तो। Yes. और उसके ऊपर आप देखो पिरामिड में एपेक्स के साथ आपने चार लाइन सेगमेंट को ज्वाइन किया होगा, तो चार लाइन सेगमेंट वो इंक्रीज हो जाएगी। तो टोटल एजेस कितनी मिली आपको? 16। कितनी? 16। हाँ, अब सरफेस काउंट करो, फेसेस। फेसेस अगर काउंट करनी है तो मैंने अभी बताया आपको कि जो प्रिज्म की फेसेस है सबसे पहले वो काउंट करो। तो एक फेसेस हो गई आपकी बॉटम में, चार फेसेस उन दोनों को कनेक्ट करने वाले, मतलब कि ये एक फेसेस, ये सेकेंड, ये फ्रंट के पीछे रियर में, वो राइट हैंड साइड के पीछे लेफ्ट हैंड साइड, चार तो वो हो गई। एक सरफेस नीचे है ये वाले, तो पांच सरफेस मिल गई। पांच और चार सरफेस यहाँ पर ऊपर है, कहां पर? ये ट्रायंगुलर बेस में, देखो पिरामिड में चार ट्रायंगल हम कनेक्ट करेंगे ना, ज्वाइंट करेंगे उसको एक साइड। यस। तो चार सरफेस ऊपर, चार कनेक्ट करने वाली एक, और एक नीचे बॉटम, टोटल 9 आपको फेसेस मिली। तो देखो तो अब यूलर्स फॉर्मूला अगर आपको वेरीफाई करनी है तो क्या वेरीफाई कर सकते हो? बिल्कुल कर सकते हैं। कैसे वेरीफाई करेंगे यूलर्स फॉर्मूला? यूलर्स फॉर्मूला है हमारे पास एफ प्लस वी इज इक्वल टू ई प्लस टू। तो एफ प्लस वी मीन्स के 9 प्लस 9 18, और एजिस कितनी मिली थी हमको? 16, और 16 प्लस 2 वो भी 18 होता है। इट मीन्स इन दिस फिगर ऑल्सो वी आर वेरीफाइंग द यूलर्स फॉर्मूला, यूलर्स रिलेशन। क्लियर हुआ कंसेप्ट क्या नहीं हुआ? यस सर। पक्का? बहुत इजी है कंसेप्ट, खाली प्रिज्म और पिरामिड उसका कंसेप्ट क्या है वो अपने माइंड में रख लो, सब क्वेश्चन आप इजीली सॉल्व कर देंगे इस चैप्टर में,
जो एक्सरसाइज 10.3 के होंगे वो, ठीक है। हेलो, यस सर। क्लियर हो गया ना? यस सर। क्यों, बाकी कोई गर्ल्स आंसर नहीं दे रही है? एनी प्रॉब्लम? अब देखो क्वेश्चन नंबर 7। यूजिंग यूलर्स फॉर्मूला फाइंड द अननोन। अब यहां पर फेसिस, वर्टाइसिस और एजिस आपको दिए, जो अननोन है उसको फाइंड कर देना है। मान लो कि पहला क्वेश्चन है, उसमें क्वेश्चन मार्क है फेसिस के सामने, वर्टाइसिस है 6 और एजिस है 12, तो किस तरीके से फाइंड करेंगे? अब लाइव बोर्ड पर देखो ताकि आपको समझ में आ जाए। फर्स्ट ऑफ ऑल, व्हाट इज यूलर्स फॉर्मूला? एफ प्लस वी इज इक्वल टू ई प्लस टू। फेसिस दिया है 6, वर्टाइसिस फाइंड करना है, एजिस है 12 प्लस 2, तो कितने मिले? वर्टाइसिस 6 प्लस 12 प्लस 2 14, वर्टाइसिस फाइंड करना है तो 6 को माइनस कर दो, वर्टाइसिस इक्वल टू 14 माइनस 6 8। क्लियर हुई बात कि नहीं हुई? हाँ, फिर सेकंड क्वेश्चन में क्या दिया? देखो तो सेकंड क्वेश्चन में फेसिस दिया है 5, ए सॉरी, फर्स्ट क्वेश्चन में हमको एफ फाइंड करना है यार। ओके, हमको फैसिस फाइंड करनी, ठीक है। ओके, अब सेकंड क्वेश्चन में देखो तो फैसिस है 5, वर्टाइसिस फाइंड कर रहे हैं और एजिस है 9, ठीक है। तो फिर से वही रिलेशन, यूलर्स फॉर्मूला का रिलेशन क्या है? एफ प्लस वी इज इक्वल टू ई प्लस टू। इसमें फैसिस है 5, वर्टाइसिस फाइंड कर रहे हैं और एजिस है 9, तो वी इज इक्वल टू 11 और v इज इक्वल टू 5 को माइनस कर दो, तो v इज इक्वल टू मिल गया आपको 6, 6 वर्टाइसेस होंगे इसमें। क्लियर हो रही बात कि नहीं हो रही है? हुआ क्लियर यस सर। पक्का? फिर देखो तो थर्ड क्वेश्चन, फैसिस 20, वर्टाइसिस 12, एजिस फाइंड करनी है, फिर भी यूलर्स फॉर्मूला का यूज करेंगे हम। एफ प्लस वी इज इक्वल टू ई प्लस टू। फैसिस है 20, वर्टाइसिस है 12, ई फाइंड करना है प्लस 2, 20 प्लस 12 32 इज इक्वल टू ई प्लस 2। अब ई फाइंड करना है तो 2 को माइनस कर दो, 32 माइनस 2 इज इक्वल टू ई, तो ई की वैल्यू हो गई 30। कितने एजिस हो गए? 30 एजिस। क्लियर हुई बात कि नहीं हुई? यस सर। तो कुछ इस तरीके से हम यूलर्स फॉर्मूला का यूज करते हैं। चलो जल्दी से लिख लो ये वाला क्वेश्चन। लिख लिया कि नहीं लिखा? गर्ल्स, यस
Yes, sir. ओके अब लास्ट क्वेश्चन क्या है देख लो जल्दी से. कैन अ पॉलीहेड्रॉन हैव 10 फेसेस 20 एजेस एंड 15 वर्टाइसेस. कोई भी पॉलीहेड्रॉन ऐसा है हमारे पास कि जिसमें 10 फेसेस हो 20 एजेस हो और 15 वर्टाइसेस हो. तो इसको यूलर्स फॉर्मूला में ये वैल्यू सब्स्टिट्यूट करेंगे और चेक करेंगे कि दोनों का आंसर जो है इक्वल आ रहा है या नहीं. अगर आ रहा है तो हम बोल देंगे कि हाँ भाई ऐसा हो सकता है पॉलीहेड्रॉन, वरना नहीं होगा. F plus B is equal to E plus 2. ऐसा कुछ फॉर्मूला है हमारे पास. अब उसमें वैल्यू डाल देते हैं. क्या क्या वैल्यू दिए? 20 सॉरी 10 फेसिस है, 15 वर्टाइसिस. फेसिस कितने हैं? 10, वर्टाइसिस 15, तो वो हो गया 25. ठीक है, अब E plus 2 को चेक करते हैं. आपको एजिस कितनी बताई है? 20 एजिस. तो 20 प्लस 2 ये हो गया 22. तो यूलर्स फॉर्मूला का रिलेशन जो है वो यहाँ पर डिफाइन नहीं हो रहा है. देखो 25 मिल रहा है एक में, दूसरे में 22, ये वेरीफाई नहीं हो रहा है. वेरीफाई नहीं हो रहा है इसका मतलब क्या हुआ कि ऐसा कोई पॉलीहेड्रॉन पॉसिबल नहीं है. अगर पॉसिबल होता तो यूलर्स फॉर्मूला कैसे भी करके वेरीफाई हो ही जाती, लेकिन यहाँ पर वो वेरीफाई नहीं हो रही. समझ में आ गई बात कि नहीं? गर्ल्स हेलो हेलो दिलिशा ततहीर. यस सर. समझ में आई बात? यस सर. ओके चलो जल्दी से लिखो. ये वाला क्वेश्चन आपका लास्ट क्वेश्चन है. ठीक है, यहाँ पर हमारा 10th चैप्टर खत्म हुआ. चलो जल्दी से लिख लो.